क्या कल अभी वाली लड्डूजन डिटेक्शन मुझसे आई रेस रोहित भाई लगाने की। के लिए आया है? अरे नहीं नहीं, अरे नहीं नहीं, वक्त पड़ा तो मैं तुम्हारे पापा से भी लगा लूंगा। अरे बेटा घर जा। अरे भाई बेटा रोहित भाई घर जा, से तू खेत रेस जोत लगा यहाँ रहे कहाँ आप आ गया भाई। रेस लगाने के लिए? अरे तू मुझे जानता नहीं, मैं टोचन आर्मी के मेंबर का ट्रैक्टर हूँ, तुम सांगरों को तो उल्टा से छोड़ दूँ। हाँ चल अपनी ताकत दिखा हाँ दे। चल अपनी ताकत दिखा दे। भाई लोग आप लोग लाइक भाई लोग आप लोग लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मैं इसको रेस में हरा दूँ।